मिनट के अंदर ही मैंने घर पर बनाया है, वो भी बाजार वालों को फेल कर देने वाला बर्गर। हाँ, ज्यादा सोचो मत, मुझे पता है आप सभी सोच रहे होगे कि 5 मिनट के अंदर बर्गर ये कैसे बन सकता है। मैंने बनाया है, आप भी अपने घर में जरूर ट्राई करना। जिस तरीके से मैं बना रही हूँ ना, वैसे तो आपके बच्चे उंगलियां चाटते रह जाएंगे और आपका काम भी कम हो जाएगा। देखो, अगर आप बाहर जाते हो बर्गर खाने के लिए तो उसे 1000-2000 रुपए तो कहीं नहीं गए, लेकिन मैंने यहाँ पे सिर्फ 100 रुपए के अंदर ये 4 बर्गर बनाए। बाहर वाले बर्गर को आपको बहुत ही ज्यादा सर्टिफिकेट दिखा सकते हैं कि हम ओरिजिनल है, हमने ये किया है वो किया है, लेकिन है तो वही ना, घर वाले का अलग ही फील होता है। तो बताओ फिर आप अपने बच्चों को कब खिला रहे हो? सब्सक्राइब करें।